on 10 है यार, बढ़िया। 10 on 10 तू 10 on 10। अब एज अ टीचर मुझे उससे दक्षिणा लेनी पड़ेगी। ओ भाई, दिस इज द कंटेंट, द रियल कंटेंट। सो हेलो गाइस, वेलकम टू येट अनदर व्लॉग। तो आज का जो दिन स्टार्ट हो रहा है सुबह के 1 बजे से स्टार्ट हो रहा है। क्यों? क्योंकि आज सुबह से मैं बीमार हूँ। सुबह से मुझे बुखार आ रहा है, जा रहा है। इस वजह से जो वीडियो है ना वो भी लेट होगी थोड़ी सी, ये याद रखना है ना। और आज एक डिलीवरी बॉय आया था अमेजोन से, तो जैसे ही वो आया वैसे ही मेरे को एनर्जी आ गई अपने आप अंदर से। मैंने जो, अगर आपने मेरी पिछली वीडियो देखी होगी तो आपको पता होगा कि मैंने एक माइक मंगवाया था, लेकिन उस माइक को मैंने रिप्लेस कर दिया क्योंकि वो इतना अच्छा नहीं था। तो मैंने अभी एक और माइक मंगवाया है और वो देखते हैं, उसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग करनी इसलिए एकदम मुझ में से एनर्जी आ गई। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, ये रहा वो बॉक्स। और हाँ, ये मैं आपको प्रूफ भी बता देता हूँ। जो मेरी वीडियोस है ना वो डेली मैं मतलब एडिट कर रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं काम चोरी कर रहा हूँ। और ये मेरे बिस्तर पे ध्यान मत देना, ये ऐसा ही पड़ा रहता है। मैं कुछ भी कर लूँ ये ख़राब ही हो जाता है। तो सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ओके, तो ये रहा वो माइक। ये देखो, ये पिछले बार माइक से ना थोड़ा सा भारी भी है और लिटरली इसकी क्वालिटी मुझे थोड़ी और ज़्यादा अच्छी लग रही पिछले वाले से। और इस माइक की खास बात ये है कि इसकी जो रेंज है 50 मीटर इसकी रेंज है। और जो आपने देखा होगा 2 माइक्रोफोन है, जो एक है वो 6 आवर तक अपना काम करेगा। और अगर चार्जिंग के इसकी दोनों के साथ अगर मैं बात करूं तो 40 आवर का बैटरी बैकअप देगा ये मेरे को। तो बहुत ही अच्छी बात है ये। एक तो मुझे समझ नहीं आ रहा है ये अनबॉक्स क्यों नहीं रहा। मैं इधर से भी ताकत लगा रहा हूँ, इधर से भी लगा रहा हूँ, लेकिन खुल नहीं रहा है। मेरे साथ पोपट ना हो जाए। तो मेरे को 2 मिनट लग गए इसको समझने में। मैं कब से है ना इसको इधर से खींच रहा था, ऐसे और ऐसे, लेकिन अब मुझे पता चला ये ऐसे खुलेगा इधर से। ये देखो, मैं परेशान हो रहा था यूं ही। ये देखो क्या मस्त इसकी पैकिंग है और इसकी क्वालिटी भी लिटरली बहुत अच्छी है लग रही है। इसकी पुस्तकें मेन तो जो है ना वो ये है अपना, ये इसके अंदर है माइक। वाह यार, मेरे को इतना मज़ा आ रहा है ना। ये हो गया, खुल गया। वाह, सच में ये जो येलो और ब्लैक का जो ड्यूल टोन में है ना बहुत अच्छा लग रहा है। तो एक निकाल के देखते हैं कैसा है। वाह यार, मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ। ये इसमें मैग्नेट है। ये रहा, कुछ ऐसा दिखता है। इसको बस ऐसे लगाना है अपन को। ये 2 माइक है और ये इसका एक ट्रांसमीटर है। और अब इस एसेसरीज को देखते हैं। एक तो मैं अकेला हूँ ना, तो मेरे को अनबॉक्सिंग करने में बहुत दिक्कत आ रही है। वाह, क्या मस्त लग रहा है। इसमें क्या क्या है? ये है इसकी एक केबल, ये है इसके फॉर्म, और ये OTG, या फिर मतलब अगर आईफोन से भी कनेक्ट करना है अगर पुराना। मेरे पास तो नहीं है। ये देखो, ये रहा वो फॉर्म। इसको भी लगाते इसमें। ये मैंने माइक में इसको लगा दिया है। अब इसको ऑन करते हैं और इसकी ऑडियो क्वालिटी चेक करते हैं। तो अभी जो वीडियो की आवाज़ आ रही है वो इस माइक से आ रही है। तो आप भी सुन रहे होगे, तो आप कमेंट करके बताना। मैं भी इस वीडियो के बाद सुनूंगा इस आवाज़ को। और इसका हम नॉइस कैंसलेशन भी देखेंगे जब मैं बाहर जाऊंगा। अभी तो मैं बीमार हूँ, अभी चलता है। आप तो इसी वीडियो में देखोगे, तो देखना और आगे बढ़ाते ब्लॉग। ये हम एक जगह आए हैं। बता कौन सी जगह है अपन? अष्टविनायक मंदिर है, श्री अष्टविनायक मंदिर। थोड़ा तेज बोल, तेज। श्री अष्टविनायक मंदिर है ये देखो, अष्टविनायक मंदिर है। नया नया बना है, इसको कोई पुराने किसका वो नहीं है। ये इसका गेट है। और ये देखो, और कैसी लगी ये जगह? भाई मैं तो काफ़ी बार आ गया हूँ। काफ़ी बार आ गया, सच में? हाँ भाई, तो नॉर्मल
हमारे लिए अच्छी है। कुछ बोल बना है भाई, काफी सुंदर बना है। हैं अभी के काफी सुंदर बना है। भाई ये बात तो सही है कि भाई काफ़ी सुंदर बना है यार ये। भाई साहब क्या मस्त लग रहा है यार। शादी हो गई। बताओ भाई, कुछ बोलो तो सही। बढ़िया है यार, बढ़िया आध्यात्म का केंद्र है। मतलब मंदिर में आना तो है, इसलिए मतलब ऐसा लगता है कि थोड़ा सा मतलब अलग चीज़ है। क्या अलग चीज़ है? मतलब पुराने मंदिर जो होते हैं ना, उनका कुछ बैकग्राउंड रहता है कि वहाँ पे कोई आया है या फिर वो डेटी वहाँ पे था। यहाँ तो इन्होंने अपने आप बनाया, ऐसा कुछ खास है नहीं। अब ऐसे फोटो ही खींचेगा। खींचने वाला मंदिर ही है भाई। जीवन में पहली बार खींचा हूँ मंदिर में आके। तो अभी हम यहाँ पे आए हैं, ये देखो एकदम पूरी खाली जगह है। और यहाँ पे पता हम क्यों आए हैं? हमें गाड़ी सीखनी है। मेरे को बाइक चलाती नहीं आती। देखो आती है बाइक चलाता है? नहीं, मुझे भी नहीं आती। देखो भी नहीं आती। तो आज हम बाइक चलाना सीखेंगे। जो मेरा एक और दोस्त है ना, जिससे मैंने पिछली वीडियो में मिलवाया था अभी, उसकी गाड़ी है। कौन सी है उसकी गाड़ी? ग्लैमर। तो आज हम बाइक चलाना सीखेंगे और उससे पूछते हैं फिर कि कैसे चलाता है बाइक। चलो, ये देखो ये वाली जो गाड़ी है ग्लैमर, ये अभी हम चलाने वाले हैं। जो हमारा ड्राइवर है, जिससे सच में आती है गाड़ी चलाता, वो इधर खड़ा है। और वो जब आएगा तो हम चलाएंगे, तो वो बताएगा। देखो भाई, इनको आज मैं गाड़ी चलाने सिखाने लाया हूँ। वैसे तुम अपने लाइसेंस के काम से आया था, और अभी ये हाँ। बच्चे जिद कर रहे हैं तो सिखा देते हैं। चलो, ये रही अपनी धन्नो। हाँ, अब इसके बारे में बता, कौन सी चीज़ कहाँ है और हमें क्या करना है। स्टार्ट कैसे करनी है पहले ये बता। देखो भाई, हाँ अबे एक बार बता। भाई ऐसे तो मुझे चश्मा नहीं लगा है, पर ये धूल मिट्टी के लिए रखता हूँ। ये अभी असिस्टेंट साहब को दे दिया हमने। अरे देखो, ये चाबी होती है, हाँ इसको ये लगाते हैं, हाँ भाई, बहुत बड़ी बात बता दी। और इसके बाद इसको ये चालू किया। हाँ, तो ये है गाड़ी। तो ये क्या है? ये भाई, ये क्लच है, क्लच है। ये क्या आगे है? का ब्रेक है, ये आगे का ब्रेक है। ये पीछे का कहाँ ignition है? है। क्या? ये इग्निशन है। इग्निशन है, लेकिन ये तेरा चलता ही नहीं है। बैटरी मंदी हो गई भाई। अरे बैटरी यार, डलवा लेंगे। ठीक है। और पीछे ये आगे का ब्रेक है, तो पीछे का ब्रेक कहाँ है? पीछे का ब्रेक नीचे है। पीछे का ब्रेक नीचे है, ठीक ये है। गियर बॉक्स है। ये गियर बॉक्स है। बाइक चलाने के लिए आपके दोनों हाथ और दोनों पैर साथ में एकदम सिंक में होने चाहिए। अगर नहीं हुए तो मतलब गाड़ी नहीं आती हमें। हाँ, फिर तो लल्लू हो तुम। अरे देखो भाई, हाँ। गाड़ी स्टार्ट करने का सिंपल, क्लच छोड़ दो। क्लच छोड़ दिया, सबसे पहले गाड़ी स्टार्ट करो, किक मारेगा ये। ठीक है, मार के। ठीक है, 3 या रेस देनी है। हाँ, हल्की हल्की रेस देनी है। 2 1 सामने से ले। ये गाड़ी चालू हो गई है। हाँ, ये गाड़ी चालू हो गई है। अब क्लच दबाओ। क्लच दबा दिया। अब पहला गियर पीछे डलेगा। पहला गियर पीछे डला है। हाँ, ये गियर चढ़ गया। हाँ। अब हल्की हल्की रेस दो, हल्की एकदम, और हल्का एकदम, बहुत धीरे धीरे एकदम छोड़ना। हाँ, अब पैर ऊपर रख लो। क्लच दबाओ, अब पलटा लाओ। बस, अब ये आगे का ब्रेक नहीं लगाने की गलती करना है, गाड़ी गिर जाएगी। क्लच दबाओ, गियर उतारो, गियर आगे उतरेगा। गियर आगे उतरेगा, ये न्यूट्रल में आ गई। अब ये न्यूट्रल में आ गई। क्लच दबाओ हाँ, क्लच दबा दिया और ब्रेक मार दो। ब्रेक मार दिया। ठीक है। हाँ, अब अगर एक बार वापस उठाओ, वापस उठाऊँ? हाँ बस, ये ऐसे गाड़ी रुक जाएगी अगर क्लच छोड़ दोगे तो। अच्छा ऐसा है। ये बेसिक बिगनर मिस्टेक है, सबसे होती है और सब करेंगे। अब जैसे बीच रोड पे ऐसा टक गया, इसका सबसे बेस्ट इलाज है क्लच दबाओ और गाड़ी आगे खींचो। क्लच दबा, ये गाड़ी आगे आ गई। अब रास्ता साफ हो गया। मैं सीख चुका हूँ, अब मैं ये कर रहा हूँ। ये सीख चुका है गाड़ी। अब जैसे कि आप देख सकते हैं, चालू भी नहीं हो रही है। इट ओनली रिक्वायरमेंट एंड टेक्निक। जैसे तैसे गाड़ी चालू हुई, गियर डाला और ये गई, और ये गया परिंदा उड़ के बहुत दूर। नहीं गिरेगा, टेंशन मत ले। अबे नहीं, घुमा रहा है। स्कूटी आती है ना इसको। रुक गई और ये। तो देखो, अब जैसे तैसे उसने चालू किया। अब जैसे तैसे उसने गाड़ी चालू की है। अब एज अ टीचर मुझे उससे दक्षिणा लेनी पड़ेगी। तो आज उसका हम कितना ही कम 400 रुपये का बिल फटवाएंगे। मैं और शिवम भाई साथ में हैं। शिवम भाई ऐसे भी मेरे को मत जोड़ इसमें। ठीक है, ये वापस आ रहा है। और ये भाई, और जो आई मीन अंडरटेकर टाइप एंट्री 2009 में था ना वैसा। देखो भाई, अब हमने हमारा बलि का बकरा छोड़ दिया है इसके साथ।
अगर ये दोनों वापस ना आए तो मेरी गाड़ी तो इंश्योरेंस से आ जाएगी। ठीक है, ये देखो गाड़ी चालू नहीं होती इससे, सीख गया, हो गई। ये देखो द बिगनर फ्रेंडली मिस्टेक, कोई दिक्कत नहीं है। शक्ल दिखाइए अपनी आप। बहुत ही अच्छी है, इसलिए तो लोग सब्सक्राइब करते इसी शक्ल को देख के। भाई अगर इस वीडियो से 1 सब्सक्राइबर भी आ गया, आ जाएगा, मैं ही कर दूंगा। ये इन लोगों ने उल्टे रास्ते ले लिए हैं। अब कुछ ज़्यादा ही दिल की धड़कन तेज हो रही हैं, धक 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 धक। बस अब जब तक ये आते हैं फिर इनका इंतज़ार करेंगे हम। भाई ठोक दी ठोक दी ठोक दी ठोक दी। देखो भाई, ये इनके चक्कर में कीचड़ में पैर होगा मेरे। अब ये फाइनली गाड़ी चलाना सीख चुका है, तो अब ये पार्टी देगा। तू भी बैठना, चलो बैठ तू भी। 3। हाँ, अरे घबरा तू हाथ पकड़ के रखना उसका। मैं कूदूंगा पीछे बैठ अबे बैठ के कूदूंगा। पकड़ेगा कौन उसको? साले तो अभी बैठ के आया, क्यों घबरा रहा है? 3 है भाई, हाँ तो बैठ। बहुत भारी हो जाएगा हैंडल। 4 भी बैठा लेंगे। घबरा क्यों रहा? घबराने का नहीं, घबरा देने का। हैंडल घबरा, हैंडल हिल जाता है यार, ये देख, भारी हो कुछ चीज़ एक्सपीरियंस भी तो भाई। मेरे को 8 साल हो गए गाड़ी चलाते चलाते। अब ये है। और 2 लोगों की फटी है यहाँ पे, और एक ये बहादुर है बहुत ज्यादा ही। ये देखो अबे ये सब अरे बैठ रहे, क्यों घबरा क्यों रहा है यार? दिख गया मुझे 3 बार, क्यों घबरा रहा हूँ। अभी भी कारण चाहिए कि मैं क्यों घबरा रहा हूँ। बैठ तू बैठ। बैठ। अरे उसे स्टीयरिंग पकड़ना है यार। नहीं होती भाई इसमें, स्टीयरिंग कार में होती है, आजा। समझो। क्या कहते हैं इसको, हैंडल। देखो हम जिस कॉलोनी में आए ना, कितनी मस्त कॉलोनी है, कितनी गजब है ना। भाई टेनिस कोर्ट है, एकदम महंगी कॉलोनी। हाँ भाई, ये देखो यहाँ टेनिस कोर्ट भी, उधर भी मैं ले जाऊंगा अभी, रुको। शिवम, ये तेरे लिए, जा चल, चढ़ेगा इस पे। गीला तो है भाई। ये देखो, ये मेरे साथ रेस लगवाना चाहता है, और वो मैं लगाऊंगा इसके साथ। पहले मैं लगाऊंगा, उसके बाद तू लगाना, ठीक है? उस आखिरी वाले पोल तक। हाँ आखिरी वाले, देखो वो आखिरी वाला पोल है ना, वहाँ तक जाएंगे। रुक जा, पहले हम दोनों पकड़। जो जीतेगा वो मुझसे, जो जीतेगा वो मुझसे, ठीक है? नहीं बोलना है ना, 1 2 3। रुक जा। हेड स्टार्ट कोई नहीं लगा, ठीक है? ये बोलेगा 3। अरे अरे मैं बोलूंगा 3 2। तो इस राउंड में तो मैं जीत गया। अब इस बार मैं शिवम के साथ लगाऊंगा, देखते हैं। देखो भाई, ये अब दोनों, ठीक है? 1 1 2 3। ओ भाई, ओ भाई, दिस इज द कंटेंट, द रियल कंटेंट। भाई भयंकर अच्छा कंटेंट मिला हमें। और यहाँ पे जो हमारे साइनो भाई थी, उनकी वही क्या मस्त लग रहा है। एक अपना चेहरा तो दिखा। अरे दिखा यार। अरे दिखा ना, अपना नाम तो बता दे। अरे यार सुसरुत भाई यार, भाई क्या देखो बेचारा कितना स्ट्रेस में है यार हमारा दोस्त। ठीक है, तो हो गया ना। अब ठीक है, भाई मैं बोल रहा हूँ सब करो, सबसे खा लेंगे। क्या करना? अनसब्सक्राइब, थोड़ा अच्छे से तो बोल। ब्लॉग भी कर दो, अनसब्सक्राइब, ब्लॉग भी कर दो, खा लेगो। हाँ भाई ले, ये तो नहीं खाएंगे भाई, तू खाना चालू करिए। देखो दोनों शर्मीले, ले खाना। अरे एक बाइट ले भले, गरम ले बर्गर पिज्जा सब मिल जाएगा भाई। कोई रिएक्शन तो दे यार थोड़ा सा। भाई अरे रिएक्शन तो दे चतुर भाई, थोड़ा रिएक्शन दे यार। क्यों, कैसा लग रहा है? अच्छा है, ठीक ठाक है, ठीक ठाक है ना? 7 on 10। ओके, रेट भी कर। तू खुद तो कुछ कर नहीं रहा है। हाँ बोल रहा है, बीच में ही क्यों बोल रहा है? अब जब चालू है तो है। ये देखो ये पास्ता, देखो नूडल्स तो बहुत बढ़िया थे। अब ये ट्राई करके बता। पास्ता की जहाँ तक बात है तो ट्राई कर। ट्राई करूँ, गरम है भाई। अरे हाँ कर, ये नहीं हरेगा। कितना? 10 में से कितना रेट देगा? 7.5। 7.5 है। मैंने इससे बेहतर खाया है क्योंकि इसलिए
सिर्फ आधा पॉइंट तो नहीं ज़्यादा दिया है। तू कितना पॉइंट देगा? भाई पहले वाले को 8 और इस वाले को 6। पहले वाले को 8 और दूसरे इस वाले को 6 है, मतलब ये ज़्यादा अच्छे नहीं लगे। और भाई मैं भी पिछले वाले को 6 रेटिंग दूंगा और इसको भी 6 ही दूंगा। मेरे को कोई टेस्ट ज़्यादा इतना अच्छा लगा नहीं है। ले अब तू क्या रेटिंग देगा ये बता। हैं? अरे कुछ तो रेटिंग दे। अरे यार ये सुसुर को शर्मा। हाँ तो भाई क्यों नहीं लेंगे तेरे को? ज़्यादा मसाला डाल देता है। कैसे लगे बता? हाँ ये ख़त्म ही हो गया। देखो इतना अच्छा लगा। बहुत बढ़िया थे यार। 10 और 9 दूंगा। 10 और 9 ये। हाँ भाई इतने से में तो ख़त्म ही हो जाएगा। ये हमारा दोस्त ट्राई करते हुए बना, खाओ और बताओ कैसा है ये। कितने देगा इसको? 9 ओह तू सेम इतना अच्छा लगा। देखो हमारा दोस्त पे करते हुए, ये देखो जो पे नहीं कर रहा वो इधर भाग रहा है। मैं तो आया भी था भाई, तुम लोग लेके आओ। ये देखो जो पे कर रहे हैं वो ये है। ये ब्रो हमेशा मीठी चीज़ तो अच्छी लगती है ना। मुझे अभिजीत पसंद है। सच में ये कैसा लगा ये बता दो तो। बढ़िया यार। कितना देगा इसको? यार 50 रुपये। अबे अरे मतलब 10 में से कितनी रेटिंग देगा? 10 on 10 है यार, बढ़िया। 10 on 10 तू? 10 on 10 यस भाई। अरे क्या है भाई इसको। भाई मेरे को भी बहुत अच्छा लगा, मैं भी 10 on 10 दूंगा।